धार। बारिश की बेरुखी से बरसात की लंबी खींच से सभी लोग खासे परेशान हैं। पूरा अगस्त माह गुजरने के बाद भी क्षेत्र में बारिश नहीं हुई है। बारिश कम होने से खेतों में बोई फसल खराब होने की कगार पर है। वहीं किसानों समेत आमजन खासे चिंतित नजर आ रहे हैं। गांवों से लेकर शहरों तक अच्छी बारिश के लिए सभी धर्मों के लोग प्रार्थना और दुआओं में लगे हुए हैं, तो कहीं तरह तरह के टोटके भी किए जा रहे हैं। घबराहट की हजरत, फसलें बर्बाद हो रही है, खेतियाँ बर्बाद हो रही है, बोरिंग सूख गए, तालाब सूख गए, हेडपम्प सूख गए। उस वजह से चरिंद परिंद परेशान है, जानवर परेशान है। और हमारे किसान हजरात जिन्होंने अपने बीज बो दिए हैं, लेकिन उनके बोरिंग नहीं चलने की वजह से उनके बीज ख़राब हो रहे, फसलें ख़राब हो रही हैं। तो फिर हमने हमारे उलमाए कराम और हमारे नौजवानों ने ये मशवरा करा कि ठीक है, अब गैप से मदद कहाँ से आएगी, तो अल्लाह ही हमारी मदद कर सकता है। तो हमने फिर ये मशवरा करा कि नमाज इस्तिस्का जो हमारे असलाफ और हमारे नबी के बताए हुए तरीक़े पे हमने अपनाते हुए यहाँ पर जमा हुए और खुदा की बारगाह में हमने अरीज़ा पेश किया, मेरे मालिक तू बारान रहमत की बारिश अता फरमा, ये चरिंद परिंद खेत खलियान को खुशहाली अता फरमा, हरियाली अता फरमा। इस वजह से हम तमाम यहाँ पर लोग जमा हुए। आप कहाँ से दुआ करके निकले, तो कहाँ पर पूछा? हम भाजी बाजार नासिर जंग वली सरकार अल्लाह के वली के दरबार से हम वहाँ से निकले, क्योंकि हमारा अकीदा है कि उनके वसीले से जो दुआ की जाती है औलिया इकराम के दर से वो कबूल होती है। तो वहाँ से हम निकलते हुए मुरादपुरा से बस स्टैंड से इस्लामपुरा इमली बन होते हुए हम पीरपरा सरकार तशरीफ़ लाए और यहाँ पर हमने नमाज इस्तिस्का अदा की। हमारे मौलाना शाकिर साहब ने अदा करवाई। हमारा नाम, हमारे जो हम सब हाजिर हुए हैं यहाँ पर। अच्छी बारिश होने की फरियाद लेकर आज शहर के मुस्लिम समाज जन धान मंडी स्थित हजरत सैयद दाता नसीर जंग वली की दरगाह से अलम लेकर तकरीबन 7 किलोमीटर दूर पैदल हजरत फखरुद्दीन चिश्ती पीर पर्रा बाबा की दरगाह पहुँचे। बारिश के लिए निकले अलम में काफ़ी संख्या में मुस्लिम समुदाय के लोगों ने शिरकत करते हुए रास्ते भर पानी बरसा दे मोहम्मद मुस्तफ़ा के वास्ते, पानी बरसा दे करबला के वास्ते की सदा बुलंद की। मुस्लिम समाज के लोग पीर परवा बाबा की दरगाह पहुँचे, जहां पर समाजजनों को मौलाना शाकिर रिजवी ने 2 रकात नमाज इस्तिस्का की अदा कराई और शहर में अच्छी बारिश की दुआएं मांगी। इस संबंध में समाज के मौलाना वसीम साहब ने बताया कि बारिश की कमी से किसान परेशान हैं, वह फसलें बर्बाद की कगार पर है। नदी तालाबों में पानी की कमी हो रही है, जिससे सभी लोग परेशान हो रहे हैं। इसीलिए आज अच्छी बरसात की दुआ के लिए सभी लोग दरगाह पर पहुंचे हैं। यहां नमाज अदा कर अल्लाह से बेहतर बारिश की सभी ने दुआएं मांगी। मोहम्मद मुस्तफा के वास्ते इलाही भेज दे पानी, मचा दे धूम बारिश की। इलाही भेज दे पानी, मचा दे धूम बारिश की। कुक्षी समाचार को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाना ना भूलें।